بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا عبد القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما سيد الشهداء عليه السلام ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يومنا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال إمامنا الصادق عليه السلام السلام على ولي الله وحبيبه السلام على خليل الله ونجيبه السلام على صفي الله وابن صفيه السلام على الحسين المظلوم الشهيد السلام على أسير الكربات وقتيل العبرات سبع پروردگار آپ کی عبادت اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آپ کو کوئی قوم نہ دے سوائے بن حسین کے اذان مطلب شب اربعین اسی مناسبت سے آپ کی خدمت میں کل کے دن پڑھی جانے والی زیارت یعنی زیارت اربعین کے چند فقرات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. عجیب زیارت ہے, مستند ترین زیارتوں میں سے ایک زیارت ہے جسے صفوان ابن جمال جو ثقہ ہے, قابل اعتماد ہے, امام صادق اور امام کاظم علیہ السلام کا, وہ شخص ہے کہ جس کو چھٹے امام نے دعا دی. امام کسی کو دعا دے, امام کی خدمت میں آیا, اپنے عقائد کو, توحید کے عقیدے کو, نبوت کے عقیدے کو, امامت کے عقیدے کو چھٹے امام کی خدمت میں پیش کیا. یہ سیرت ہے اصحاب معصومین کی کہ وہ اپنے عقیدے کو صاحبان عمل کی خدمت میں, وارث رسول کی خدمت میں آ کر بیان کرتے تھے, چیک کرواتے تھے کہ ہمارا توحید یہ ہے, نبوت یہ ہے, امامت کے بارے میں ہمارا نظریہ یہ ہے. یعنی یہ چیز آج ہمارے درمیان دکھائی نہیں دیتی, ہمیں بھی اس چیز کی بہت ضرورت ہے کہ ہم صاحبان علم کے پاس جائیں اور اپنے عقائد کو ان کے سامنے رکھیں, بیان کریں کہ ہمارا عقیدہ جو ہے وہ یہ ہے. کیونکہ حالات اس تیزی سے انسان کو اس طرف لے جاتے ہیں کہ انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا اس کے عقائد میں تبدیلی آ جاتی, اس کے نظریات بدل جاتے ہیں. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ انسان بار بار اپنے عقائد کی ہر کچھ عرصے کے بعد اپنے عقائد کو چیک کروائے, تصحیح کروائے. حتیٰ یہ جو ہم نماز پڑھتے ہیں, نماز کے اندر سورے پڑھتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ ہم پہلے دن اگر صحیح پڑھتے تھے تو آخری دن بھی صحیح ہوں. ایسا دیکھا گیا ہے کہ لوگ پہلے صحیح پڑھتے تھے پھر کوئی بھی الفاظ جو ہے وہ بدل گیا. تو انسان کو چاہیے کہ انسان اپنے, کیونکہ عقائد کا مسئلہ بہت زیادہ حساس ہے, خاص طور پر عقائد, اور اس کے علاوہ مثلا انسان اپنی قرآن کی قراءت بھی چیک کروائے, اپنے نظریات کو چیک کروائے, علماء دین کے پاس, مستند لوگوں کے پاس,
काबिल एतमाद लोगों की खिदमत में जाए और उनके सामने अपने अकायद को रखे। जिस तरह से ये सफवान छठे इमाम की खिदमत में आता है, इमाम की खिदमत में अपने अकायद को बयान करता है, और इमाम जब इसके सारे के सारे अकायद सुन लेते हैं और जब तसी करते हैं, तो उसके बाद आप फरमाते हैं रहमतुल्लाह, अल्लाह तुझ पर अपनी रहमत नाजिल करे। ये इमाम का मौरिद एतमाद शख्स है, ये आयमे मासूमीन की मोहब्बत रखने वाला है, मुती ये महज है। सफवान कोई आम इंसान नहीं है, अहले बैत की इताअत करने वाला है, यानी वो इंसान है कि जिसने अपना सारा कारोबार सिर्फ और सिर्फ एक दफा इमाम हफ्तुम ने, इमाम मूसा काज़िम ने तज़क्कुर दिया, सारा का सारा कारोबार खत्म कर दिया। कारोबार क्या था? ऊंट किराए पे देता था। सफवान इब्ने महरान जमाल, जमल कहते हैं ऊंट को, ऊंट किराए पर देता था। इमाम ने एक मर्तबा इससे कहा कि ये तेरी सारी बातें अच्छी हैं लेकिन एक बात अच्छी नहीं। कहा मालूम कौन सी बात? कहा ये जो तू ऊंट किराए पर देता है, अब ऐसे अफराद को देता है कि जो हमारे से अच्छे रब्ता नहीं रखते, हमारे दुश्मन हैं। कहा मैं खुद नहीं जाता उनके साथ, अपने नौकर को भेज देता हूं। कहा ये बता कि तेरे बराबर में इतना, तेरे दिल के अंदर इतनी हमदर्दी होती है कि वो जिंदा सही सलामत वापस लौट कर आ जाए और तेरा किराया तुझे मिल जाए। कहा हाँ वाला ये तो होता है। कहा ये भी नहीं होना चाहिए, ये भी नहीं होना चाहिए। बस इमाम ने ये कहा, तारीख बताती है कि जब ऊंट वापस आए, उसने सारे ऊंट बेच दिए। जब उस शख्स को पता चला कि सफवान ने सारे ऊंट बेच दिए, सफवान को बुलाया। कहा सफवान क्यों ऊँटों को बेचा? कहा बूढ़ा हो गया, कारोबार नहीं कर सकता, लिहाजा बेच दिया। कहा नहीं, तूने तेरी बेचने की वजह कुछ और है, तेरी बेचने की वजह कुछ और है, किसी और के कहने पर तूने ये अमल अंजाम दिया है। लेकिन बहरहाल उसने उसको, सफवान को माफ कर दिया, छोड़ दिया। धमकी दी, कहा मैं तुझे कत्ल कर देता लेकिन मैं तुझे छोड़ रहा हूं। तो ये क्या है? ये मुती महज है। इमाम ने सिर्फ इशारा किया, कहा तेरे सारे काम अच्छे हैं सिवाय एक काम के, उसने अपना कारोबार ख़त्म कर दिया। आया हम इस मकाम पर हैं कि अगर हमारा इमाम जो है हमसे किसी चीज़ का तकाजा करे और ये कहे कि साहब ये काम अच्छा नहीं है, जो बहुत जमा हुआ काम हो, बड़ा ज़बरदस्त कारोबार हो, बहुत फ़ायदा होता हो, तो आया हमारे अंदर इतनी ज़रूरत है कि इमाम के कहने पर हम फौरन उस कारोबार को ख़त्म कर दें, ताला लगा दें? यानी इतनी मोहब्बत है उसके अंदर इमाम की, इताअत के इस दर्जे पर फाइज है कि जमा जमाया कारोबार, सिर्फ ये देखा कि मेरा मौला राजी नहीं है, कारोबार खत्म कर दिया। ये है इताअत मासूम। तो ये सफवान जमाल के जो मुतअद्दिद मर्तबा खुद छठे इमाम के साथ कूफे आया है, अमीरुल मोमिनीन की ज़ियारत की है, अमीरुल मोमिनीन की ज़ियारत छठे इमाम के साथ इसने जाकर की है। उस वक्त की है कि जब इमाम की कब्र कोई नहीं जानता, इमाम अली की कब्र का मुजाविर रहा, वहाँ पे खिदमत गुजार की हैसियत से मौजूद रहा। ये सफवान इस ज़ियारत अरबईन का नकल करने वाला है। ये ज़ियारत अरबईन चहलों के दिन की ज़ियारत इस सफवान से नकल हुई है, और भी बहुत सारी चीज़ें इससे नकल हुई हैं, लेकिन मिन जुमला उनमें से एक चीज़ ज़ियारत अरबईन, कि जो मोमिनों की निशानी में से एक निशानी, चंद निशानियाँ इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम, ग्यारहवें इमाम की तरफ से एक रिवायत हम तक पहुंचती है जिसमें ये बताया गया कि साहब मोमिन की पांच निशानियां हैं, उनमें मसलन 51 रकत नमाज पढ़ना मोमिन की निशानी है, सीधे हाथ में अंगूठी पहनना मोमिन की निशानी है, अपनी पेशानी को खाक पर रखना ये मोमिन की निशानी है, और इसी तरह से एक निशानी उसकी क्या है, फरमाया कि ज़ियारत अरबईन की तिलावत। ज़ियारत अरबईन, ज़ियारत अरबईन मोमिन की निशानियों में से एक निशानी है।
और बिस्मिल्लाह रहमान रहीम को बुलंद आवाज से कहना मोमिन की निशानी है। ये मोमिन की पांच अलामतें जो ग्यारहवें इमाम की तरफ से नकली हैं। तो इन पांच अलामतों में से एक अलामत क्या है? कहा ज़ियारत अरबईन, ज़ियारत अरबईन, अरबईन के दिन की ज़ियारत। ये मोमिन की निशानी में से कि जब अरबईन का दिन आए तो इस ज़ियारत को तिलावत करें या इमाम के हरम पर जाकर इमाम की ज़ियारत करें। बहरहाल यहाँ पर आया ज़ियारत अरबईन। अब ज़ियारत अरबईन से मुराद या ये ज़ियारत है या वहाँ पर पहुँच कर ज़ियारत है। बहरहाल अगर इंसान यहाँ पर है और ज़ियारत अरबईन पढ़ ले तो बिलाखिर आयमे मासूमीन की रिवायात मौजूद है कि अगर तुम वहाँ ना जा सको तो दूर से ही हमारी ज़ियारत कर लिया करो। लिहाजा अरबईन के दिन, चालीसवें के दिन इंसान अपनी छत पे जाए, खुले आसमान के नीचे आए और उस मकाम पर खड़े होकर इस ज़ियारत अरबईन को, जो एक ज़ियारत है छठे इमाम से आप तक पहुंची है, उस ज़ियारत की तलावत करें तो यकीनन एक बेहतरीन अमल है इमाम की खिदमत में अंजाम दिए जाने वाला। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाला। तो ये ज़ियारत अरबईन जिसके चंद फकरे आपकी खिदमत में मैंने पढ़े भी, इस ज़ियारत के अंदर बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे मतालब हैं। मैं आज शब अरबईन है इसलिए शायद एक फ़िक्रे की तरफ इशारा करूं। मसलन इस ज़ियारत में भी दूसरी ज़ियारतों की तरह से इब्तिदा में सलाम है। किसको सलाम कर रहा है? इमाम के मुख्तलिफ मकामात को जिक्र करके इमाम को सलाम किया जा रहा है। इमाम की अजमत और बढ़तरी की गवाही दी जा रही है। इमाम के मकसद को बयान किया जा रहा है, इमाम के मकसद को कि इमाम करबला में क्यों आए, इमाम ने इतनी बड़ी कुर्बानी क्यों दी। इस ज़ियारत अरबईन के अंदर छठे इमाम ने बयान किया और यकीनन छठे इमाम से बेहतर अपने जद के मकसद को कोई बयान नहीं कर सकता। आप और मैं कुछ भी कह लें, तारीख लिखने वाले कुछ भी लिखें, तारीख लिखने वाले बहुत सारी चीज़ों को अपने मफाद को देखते हुए लिखते हैं, लेकिन छठा इमाम अगर बता रहा है, इमाम मासूम अगर नकल कर रहा है कि हुसैन इब्न अली के करबला में आने का मकसद ये था, तो यकीनन उससे बेहतर इमाम के इस अमल की तशरीह कोई और नहीं कर सकता। तो छठे इमाम ने इस ज़ियारत के अंदर इमाम का करबला आने का मकसद भी बयान किया। हत्ता इमाम ने फरमाया कि इस ज़ियारत के अंदर नकल किया कि ये जो इमाम को कत्ल करने वाले थे ये कैसे थे, कौन लोग थे, क्यों आए थे। करबला में आने वाले दुश्मन के लश्कर में जो अफराद मौजूद थे वो कैसे थे, और इसके अलावा और मुख्तलिफ मतालिब जो इस ज़ियारत के अंदर बयान हुए। एक चीज जो इस ज़ियारत के अंदर, एक कलमा जो छठे इमाम ने बयान किया वो है सलाम। और सलाम के बाद एक मकाम पर आकर मासूम फरमाता है ये कौन है हुसैन इब्न अली, इसका मकाम क्या है, इसको परवरदिगार आलम ने क्या दिया है। तो यहां पर एक जुमला आता है आतैतहु मवारिसल अंबिया। तवज्जो कीजिएगा, हुसैन इब्न अली कौन है? का हुसैन इब्न अली वो है कि जिसको परवरदिगार आलम ने अंबिया की मीरास अता की, अंबिया की मीरास हुसैन इब्न अली को अता की। अब आज शब चहलुम है, हुसैन इब्न अली को कौन सी मीरास अता की थी अंबिया की, किस नबी की? यहां पर फरमाया अंबिया की। अब अंबिया हुसैन से पहले यानी रसूल खुदा तक जितने भी अंबिया आए वो सारे के सारे अंबिया शामिल हैं। हुसैन इब्न अली वो शख्सियत है, वो जात है कि जिसको परवरदिगार आलम ने 1,24,000 अंबिया की मीरास अता की। कौन सी मीरास है? क्या कोई जमीन थी, कोई जायदाद थी, कोई घर था, दौलत थी? अज़ीज़ान मोहतरम, मीरास दो तरह की होती है। आमतौर पर जब हमारे दरमियान मीरास की गुफ्तगु होती है तो हम यही समझते हैं वो मीरास छोड़ के गए क्या, मसलन कोई मादी चीज, किताबें छोड़ के गए, घर छोड़कर गए, गाड़ी छोड़कर गए, कारोबार छोड़कर गए। कहा वो मीरास में कुछ छोड़ के नहीं गए, यानी क्या, यानी इन चीजों में से कोई भी चीज नहीं छोड़ी, चले गए, बच्चे उनके दरबदर हो गए, कुछ था ही नहीं उनके पास। तो हम जब मीरास, आमतौर पर जब हम मीरास, हमारे सामने मीरास का लफ्ज आता है तो हमारे जहनों में मीरास आती है मादी, मादी मीरास, यानी क्या चीज छोड़ के गए,
कलम छोड़ के गए, तलवार छोड़ के गए, क्या छोड़ के गए? यहां पर छठा इमाम फरमाता है वो आता ही तो मीरास अंबिया, तो ये मवारिस अंबिया, ये मवारिस अंबिया क्या है? क्या मादी मीरास है? यकीनन मादी मीरास मकसूद नहीं हो सकती, क्योंकि अगर मादी मीरास मकसूद हो तो मादी मीरास की एक खसूसियत है, वो ये कि जितना वो आगे की तरफ बढ़ती है उतनी ही कम होती चली जाती है। मीरास जैसे जैसे आगे बढ़ती है कम होती चली जाती है, तकसीम होती है, औलादों में तकसीम होती है, फिर उनकी औलादों में तकसीम होती है। तो अब अगर आदम ने कोई मीरास छोड़ी थी तो इतने हजारों साल के बाद तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि वो हुसैन इब्ने अली तक पहुंचे। हजरत नूह छोड़ के गए थे तो वो कहां पहुंचेगी, किस तरह पहुंचेगी? हजरत इब्राहिम ने छोड़ी तो वो किस तरह से इतने सौ सालों के बाद हुसैन इब्ने अली तक कैसे पहुंचेगी, ये खुद एक गुफ्तगू है। लिहाजा ये जो अंबिया की मीरास की गुफ्तगू हो रही है कि परवरदिगार आलम ने मीरास अंबिया को हुसैन इब्ने अली को अता किया, ये मीरास मीरास मादी नहीं है, ये कोई जमीन दौलत जायदाद नहीं है कि जो अंबिया की तरफ से हुसैन इब्ने अली तक मुंतकिल हो रही है, बल्कि यहां पर मीरास से मुराद मानवी मीरास है। मानवी मीरास है यानी वो सारे के सारे कमालात के जो अंबिया के पास थे वही परवरदिगार आलम ने हुसैन इब्ने अली को अता किए हैं। एक सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले। मानवी मीरास अता की है, और मानवी और मादी मीरास के अंदर जो एक और फर्क है वो ये है कि मादी मीरास मिलती है रिश्तेदारी की बिना पर। मादी मीरास की बुनियाद क्या है? खूनी रिश्ता। अगर खूनी रिश्ता है किसी भी दर्जे पे आकर तो वो मीरास पाता है, लेकिन मानवी मीरास के लिए खूनी रिश्ते की जरूरत नहीं होती, बल्कि मानवी मीरास उसको मिलती है जो अहल होता है, जो लियाकत रखता है, जो काबिलियत रखता है। बस मादी मीरास के लिए काबिलियत शर्त नहीं है, चाहे अहल हो चाहे ना अहल हो, चाहे माँ बाप का खिदमत गुजार हो या माँ बाप के शान में गुस्ताखी करने वाली औलाद हो। जैसे ही माँ बाप इस दुनिया से जाते हैं फौरन उनकी जायदाद उसकी औलाद के अंदर मुंतकिल हो जाती है, लेकिन मानवी मीरास हर किसी को नहीं मिलती। हद तक परवरदिगार आलम नूह के बेटे के लिए कहता है ये तेरा अहल नहीं है, खूनी रिश्ता है, नूह का बेटा है, नूह के सुल्फ से आया, का इन्नहु लैसा मिन अहलिक, बस ये तेरा खलाफ साले नहीं है। इमाम हुसैन जो अंबिया की मवारिस के वारिस हैं, अंबिया की मीरास के वारिस हैं, ये कौन सी मीरास है? ये मीरास मानवी मीरास है जो परवरदिगार आलम ने अपने हबीब के बाद मौलाए कायनात और इमाम हसन के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ मुंतकिल की है। बस हुसैन मीरास अंबिया रखने वाली जात का नाम है। आप ज्यारत वारिसा पढ़ते हैं, उस ज्यारत वारिसा के अंदर तफसील के साथ मासूम ने बयान फरमाया अस्सलाम अलैका या वारिस आदम सफ़तुल्लाह, सलाम हो मेरा किस पर? सफ़तुल्लाह आदम के वारिस पर। अस्सलामु अला नूह नबीउल्लाह, सलाम हो मेरा नूह नबीउल्लाह के वारिस पर। अस्सलामु अलैका या वारिस इब्राहिम खलीलुल्लाह, इब्राहिम खलीलुल्लाह के वारिस पर मेरा सलाम। अस्सलामु अलैका या वारिस मूसा कलीमुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस ईसा रूहुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस मुहम्मदिन हबीबिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। यानी ज़ियारत वारिसा में खुद मासूम ये बयान कर रहे हैं कि हुसैन इब्ने अली कौन है? का हुसैन इब्ने अली आदम से लेकर खातम तक तमाम अंबिया की मीरास का वारिस है। तमाम अंबिया की मीरास का वारिस कौन है? का हुसैन इब्ने अली। किसका वारिस है? का आदम का वारिस है। आदम परवरदिगार आलम ने आदम को क्या दिया था जो आदम से मुंतकिल हुई हुसैन इब्ने अली तक? आदम को क्या दिया था? आदम खिलाफत इलाहिया लेकर आया था। आदम को परवरदिगार आलम ने खलीफतुल्लाह बनाया था, अपना खलीफा बनाया था। कुरान मजीद में कहा आदम की फजीलत क्या थी? आदम सफवतुल्लाह था। आप ज़ियारत वारिसा में पढ़ते हैं सलाम हो हमारा आदम पर कि जो कौन है? सफवतुल्लाह है। बहुत खास शख्सियत है। परवरदिगार आलम ने उसारा निकालने के बाद उससे आदम को खल किया।
उसका वारिस हुसैन और उस पर मेरा सलाम। तो आदम सफवतुल्लाह है, हुसैन जो खुद हुसैन किसका वारिस आदम है, ये खुद भी सफवतुल्लाह है, इसका बाबा भी सफवतुल्लाह है, इसकी औलाद भी सफवतुल्लाह है। कौन है? आदम सिर्फ खलीफतुल्लाह है, लेकिन हुसैन सिर्फ खलीफतुल्लाह नहीं है, हुसैन वलीउल्लाह भी है, हुसैन खलीलुल्लाह भी है, हुसैन हबीबुल्लाह भी है। इस ज़ियारत अरबईन के जुमले इंशाअल्लाह आइंदा गुफ्तगू में आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि आदम कौन है का खलीफतुल्लाह, लेकिन इस ज़ियारत अरबईन में हुसैन इब्ने अली के लिए क्या कहा, कहा हुसैन खलीफतुल्लाह तो है ही है, हुसैन वलीउल्लाह भी है, हुसैन हबीबुल्लाह भी है, हुसैन खलीलुल्लाह भी है। ये सारे के सारे वो मनासिब हैं कि जो मुख्तलिफ अंबिया के साथ नकल हुए हैं, जो मुख्तलिफ अंबिया को परवरदिगार आलम ने मुख्तलिफ अंबिया को जो उनवानात से नवाजा है, मरातिब से नवाजा है, किसी अंबिया को, किसी नबी को खलीलुल्लाह कहा, किसी को हबीबुल्लाह कहा, किसी को ज़बीउल्लाह कहा, किसी को कलीमुल्लाह कहा। हुसैन कौन है? हुसैन वो है कि जिसके पास सारे के सारे उनवानात जमा हो गए। हुसैन की फजीलत सिर्फ खिलाफत इलाहिया में महदूद नहीं है, बल्कि हुसैन वलीउल्लाह भी है, हुसैन हबीबुल्लाह भी है, हुसैन सफीउल्लाह भी है। हुसैन आदम का वारिस है, आदम को मलाइका ने एक मर्तबा सजदा किया। परवरदिगार आलम ने जब आदम को खल किया तो रिवायत कहती है, कुरान बताता है, तारीख कुरान बताती है, अहदीस बयान करती है कि परवरदिगार आलम ने मलाइका से कहा कि जब मैं तुमसे कहूँ इसमें फूंकूँ तो तुम इसे सजदा करना। आदम को एक मर्तबा परवरदिगार आलम ने सजदा करवाया, लेकिन हुसैन वो है कि सन 61 हिजरी से आज तक और आज से कयामत तक एक नहीं दो नहीं 4000 फरिश्ते ऐसे हैं कि जो हुसैन के गिर्द, हुसैन के कब्र के गिर्द तवाफ करते हैं, हुसैन की कब्र के गिर्द तवाफ करते हैं। और ना सिर्फ हुसैन के गिर्द तवाफ करते हैं, हुसैन की कब्र के गिर्द अतराफ में तवाफ करते हैं, बल्कि हुसैन की जियारत पर आने वाले हर जायर का इस्तकबाल करते हैं और उसको बदरका करते हैं। जब वो जा रहा होता है तो उसको छोड़ कर आते हैं, उसको घर तक छोड़ते हैं, उसके लिए दुआ करते हैं, उसकी कब्र पर आते हैं। हुसैन को आदम को एक मरतबा सजदा किया, यहां सन 61 हिजरी से और इससे पहले के वाकयात अपनी जगह मौजूद हैं। 4000 फरिश्ते हुसैन की कब्र के गिर्द तवाफ कर रहे हैं आज तक। हुसैन कौन है? हुसैन वो है कि आदम को परवरदिगार आलम ने अस्मा की तालीम दी। आदम की जो बर्तरी थी, आदम की जो अफजलियत थी, वो किसकी वजह से थी? वो उस वक्त हुई कि जब परवरदिगार आलम ने इम्तिहान लिया, जब मलाइका ने सवाल किया, परवरदिगारा तू आदम को क्यों खल्क करता है? परवरदिगार ने कहा जो मैं जानता हूं तुम नहीं जानते। और जब आदम में रूह झूठ दी और मसलन गुफ्तगु चली तो परवरदिगार आलम ने कहा अल्लम अल आदम अल अस्मा, परवरदिगार आलम ने आदम को अस्मा का इल्म दिया, सिखाया। और फिर जब मलाइका और आदम के दरमियान परवरदिगार आलम ने इम्तिहान बरगुजार किया तो उसके बाद वो फरिश्ते जो अभी तक आदम की हकीकत को समझ नहीं पा रहे थे, अब जब आदम को देखा तो उन्होंने कहा परवरदिगारा तू बेहतर जानता है, तू बेहतर जानता है। आदम को परवरदिगार आलम ने अस्मा का इल्म दिया जो आदम की अफजलियत और बढ़तरी का बायस बना। आदम को परवरदिगार आलम के मलाइका ने रहनुमाई की कि अगर दोबारा जन्नत में जाना चाहते हो, इस परेशानी से निकलना चाहते हो तो परवरदिगार आलम को इन अस्मा का वास्ता दो जो अर्श पर लिखा हुआ देख रहे हो। आदम जिन अस्मा का वास्ता परवरदिगार को देता है, उस अस्मा को मुजस्सम अगर देखना चाहते हैं तो हुसैन इब्न अली को देख लीजिए। आदम कह रहा है या कदीमुल एहसान बेहक्के हुसैन, आदम जिसका वसीला दे रहा है, वसीला बना रहा है जिसे, वो कौन है? वो हुसैन है जिसके वसीले से आदम की परेशानी दूर हो, उसे कहा जाता है हुसैन। आदम जन्नत में है तो जन्नत हुसैन के नूर से परवरदिगार ने खल किए, ये है हुसैन। हुसैन की मार्फत कौन रख सकता है? हुसैन
आदम का वारिस, हुसैन किसका वारिस है, हुसैन नूह का वारिस। नूह कौन है, नूह वो है कि जिसने सारी जिंदगी तौहीद की दावत दी, 2300 साल जिंदगी गुजारने वाला ये नबी, 900 साल तबलीग करने वाला ये नबी, तबलीग करता जाता है करता जाता है, यहां तक के किसकी तबलीग, तौहीद की तबलीग। हुसैन को यही विरासत मिली, हुसैन ने भी करबला के अंदर तौहीद की तबलीग की। हुसैन ने अपना सर कटा दिया लेकिन अल्लाह का नाम जिंदा कर दिया। आज मुसलमानों की मसाजिद में जो अजानें हो रही हैं, ये हुसैन की कुर्बानी का नतीजा है, हुसैन की शहादत का नतीजा है कि हुसैन ने अपना सब कुछ लुटा दिया लेकिन दीन खुदा को जिंदा कर दिया। हुसैन कौन है, नूह दावत देते थे सुबह से शाम तक, तबलीग करते थे, लेकिन क्या होता था, लोग जुल्म करते थे, हजरत नूह के ऊपर पत्थर बरसाते थे, इतना जुल्म करते थे कि तारीख में लिखा है कि 3-3 दिन तक जनाब नूह बेहोश रहते थे। उस नूह के वारिस का नाम है हुसैन, उस नूह के वारिस का नाम है हुसैन। हजरत नूह ने इतनी तकलीफें उठाई लेकिन मर्तबा शहादत हजरत नूह को नहीं मिला। ये वारिस नूह है कि जिसको अकरमतहु बिशहादा, हमने इसे मुकर्रम किया मकाम शहादत देकर, इसको हमने शहादत का मकाम दिया, शहादत के मकाम से नवाजा। हुसैन कौन है, नूह कौन है, नूह वो है कि जिसने परवरदिगार आलम के इज़्ज़त से कश्ती बनाई, ऐसी कश्ती बनाई कि जिसमें जो सवार हो जाए वो निजात पाएगा, लेकिन गुंजाइश बहुत कम है, गुंजाइश बहुत कम है। तारीख ने लिखा है छोटी सी कश्ती थी, इस कश्ती के अंदर कितने सवार हो सकते थे। हजरत नूह ने चंद लोगों को, चंद इंसानों को, बाज़ रिवायतों में हैवानों को जमा किया और इस कश्ती के अंदर बिठाया। ये कश्ती नूह थी, लेकिन हुसैन की कश्ती क्या है, अल्लाह का नबी फरमाता है अर्श पर देखा, इन्नहु मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजात। हुसैन कौन है, हुसैन मिसबाह हिदायत है, हुसैन सफीना नजात है। लेकिन सफीना नजात में और नूह की कश्ती के अंदर बहुत फर्क है। नूह की कश्ती जब मुश्किल में पड़ी तो उसे सहारा लेना पड़ा हुसैन की कश्ती का, लेकिन हुसैन की कश्ती वो है कि जो सन 61 हिजरी से चल रही है और आज तक नहीं कयामत तक चलती रहेगी, जो इसमें सवार होना चाहे उसको ये साहिल तक पहुँचाने की जिम्मेदारी रखती है। बल्कि मैं यूँ कहूँ कि ये वो कश्ती है कि अभी हुसैन इस दुनिया में तशरीफ लाए थे उस वक्त भी अल्लाह का एक फरिश्ता था कि जो मुश्किल में गिरफ्तार था, उस जैसे ही वो हुसैन की कश्ती में सवार हुआ, परवरदिगार आलम ने उसके परों को लुटा वापस पलटाया और वो परवाज करता हुआ दिखाया। तो हुसैन की कश्ती तो वो है कि जिसके अंदर मलाइका सवार होने की कोशिश करते हैं। नूह की कश्ती में महदूदियत थी, नूह की कश्ती में नूह का बेटा नहीं सवार हो सका, लेकिन हुसैन की कश्ती वो है कि इसमें हर वो शख्स सवार हो सकता है कि जिसके दिल में हुसैन की मोहब्बत हो। हुसैन की मोहब्बत लेकर आइए, इस कश्ती में सवार हो जाइए। इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा, हुसैन ने, नूह ने कुर्बानियां दी, परेशानियां उठाई, खुद सवार होकर कश्ती लेकर निकल गए, लेकिन हुसैन ने जो कश्ती बनाई थी ना अज़ा नौजवान, वो कश्ती लकड़ियों की नहीं थी, हुसैन की कश्ती इंसानी जिस्मों पर मुश्तमिल थी। लिहाजा हुसैन ने जो कश्ती बनाई उस कश्ती में हुसैन का अपना खून शामिल था। हत्ता सूफे काफी ताअतेक, यहां तक कि हुसैन ने अपना खून तेरी इताअत के अंदर दे दिया। हजरत नूह निजात पा गए लेकिन हुसैन खुद अपना खून देने के बाद हमेशा हमेशा का हो गया, जावेदानी हो गया। आज भी हुसैन की कश्ती परेशान लोगों को, भटके हुए लोगों को अपने अंदर सवार करा रही है और साहिल तक पहुंचा रही है। सलवात पढ़ मोहम्मद।
ऐसा नहीं मतलब अजीब है, अंबिया का वारिस है ना। रिवायत कहती है, तारीख बताती है कि जब हजरत नूह अपनी कौम के लोगों को नसीहत करते थे तो वो लोग मजाक उड़ाते थे। हजरत नूह को बहुत तकलीफ होती होगी, मजाक उड़ाया जा रहा है, लेकिन जब हुसैन इब्ने अली ने नसीहत की ना तो हुसैन का मजाक नहीं उड़ा, बल्कि तारीख ये कहती है कोई पत्थर बरसाता था, कोई नीजा बरसा फेंकता था। हुसैन मैदान करबला में नसीहत करते हैं ठहर ठहर कर, तो तारीख ने लिखा कि कोई पत्थर फेंकता था, कभी हुसैन की पेशानी पर पत्थर लगता था, कभी सीने पर लगता था। पत्थर फेंकने वालों की पूरी फौज थी, एक पूरा दस्ता था जिसकी जिसका काम यह था कि वो पत्थर फेंके। हुसैन इब्ने अली नूह का वारिस है, अगर नूह ने तकलीफ उठाई तो उस तकालीफ की औज हुसैन इब्ने अली ने देखी है, उन तकालीफ की मेराज पर हुसैन इब्ने अली पहुंचा। हुसैन किसका वारिस है? हुसैन इब्राहिम का वारिस है। इब्राहिम कौन है? इब्राहिम वो है कि जिसको अल्लाह ने कहा खलीलुल्लाह। इब्राहिम वो है जिसको कहा जाता है बुत शिकन, बुतों को तोड़ने वाला, नमरूद के बुतखाने में बुतों को तोड़ने वाला इब्राहिम है। नमरूदी बुतखाने को मिसमार करने वाला इब्राहिम है। इब्राहिम के वारिस का नाम है हुसैन। इब्राहिम के ऊपर आतिश नमरूद गुले गुलजार बन गई, लेकिन जो वारिस इब्राहिम था उसके खेमों को आग लगा दी गई। ये विरासत इब्राहिम है। इब्राहिम खुदा के सामने तस्लीम, खुदा के सामने झुक रहे हैं, बीवी बच्चे सबको वादिये गैर जीजर के अंदर छोड़कर आ रहे हैं। खुदा ने कहा अपने बीवी बच्चों को जाकर छोड़ा हो। इब्राहिम ने कहा परवरदिगारा मैं तेरा मुती, तूने हुक्म किया मैंने छोड़ के आऊंगा। लेकिन अजीजाने मोहतरम हुसैन को छोड़ के नहीं आए, हुसैन अपने साथ उस मक्तल के अंदर अपने बीवी बच्चों को लेकर आ रहे हैं। हुसैन अपने साथ लेकर आ रहे। अगर इब्राहिम का इम्तिहान ये था कि तुम अपने बेटे को ज़िबह करो तो कुरान ये कहता है कि वो ज़िबह नहीं कर सके, लेकिन हुसैन वो है कि जिसने अपने एक बेटे को नहीं दो दो बेटों को अपनी आंखों के सामने ज़िबह होते हुए देखा। हुसैन वो है कि जिसने अपने बराबर के भाई के हाथों को कटा हुआ देखा। हुसैन वो है कि जिसने अपनी आगोश में अपने शिशमाहे को ज़िबह होते हुए देखा। इब्राहिम ने अपनी आंखों पर पट्टी बांधी थी, लेकिन जो वारिस इब्राहिम है ना उसकी आंखों पर पट्टी नहीं थी, उसके सामने तीर से शोभा अली असगर की गर्दन पर लगा था। उसकी आंखों के सामने अली अकबर अपनी एड़ियों को रगड़ रहा था, उसकी आंखों के सामने कासिम का लाशा पामाल हो रहा था। अजीजों ये है वारिस इब्राहिम। इब्राहिम ने बड़ी कुर्बानियां दी, लेकिन फख्र इब्राहिम कहा इब्राहिम ने जब इब्राहिम के बेटे को प्यास महसूस हुई तो इब्राहिम के बेटे ने अपनी एड़ियों को रगड़ना शुरू किया। परवरदिगार आलम ने उस जगह से जमजम को निकाला जो आज तक मुसलमान उस जमजम को पीता है। लेकिन जब हुसैन के फर्जन ने फख्र इस्माइल ने जब पानी का तकाजा किया, जब शबी पैगंबर ने पानी का तकाजा किया, तो ये फख्र इब्राहिम इतना उस वक्त इस हालत में था कि आप अपने बच्चे को कि जिसने जब बचपन में कमसिनी के आलम में अपने बाबा से एक मर्तबा अंगूर का तकाजा किया था, तो रिवायत कहती है अली अकबर ने आकर कहा बाबा मुझे अंगूर खाने हैं, तो जनाब सैयद शहदा ने अपना हाथ सुतून के पीछे किया, जन्नत से अंगूर आ गए। लेकिन करबला के अंदर ये हुसैन इस मौके पर है, इस मर्तबे पर है कि अब जवान बेटा शबीह पैगंबर बेटा कि जिसको देखकर रसूल की याद ताजा होती थी, अब वो बेटा आकर कहता है बाबा अगर दो घूंट पानी मिल जाए, बाबा अगर दो घूंट पानी मिल जाए, ये लिबास रज्म की संगीनी मुझे मार डालती है,
कहा बेटा जरा करीब आओ, अपनी जबान अली अकबर के दहान में रखी। अली अकबर पीछे हुए, कहा बाबा आपकी जबान तो मुझसे ज्यादा खुश्क है। एक मरतबा अपनी अंगूठी अली अकबर के दहान मुबारक में रखी, कहा बेटा जाओ तुम्हारे जद तुम्हें सैराब करेंगे। ये है वारिस इब्राहिम, यह है वारिस इब्राहिम। इब्राहिम ने जब कुर्बानी दी तो अपनी आंखों पे पट्टी बांधी, लेकिन वारिस इब्राहिम ने पट्टी नहीं बांधी। ये मूसा का वारिस है। मूसा के लश्कर में सिर्फ मर्द थे, लेकिन हुसैन के लश्कर में मर्द नहीं थे, बीबियां भी थी, छोटे छोटे बच्चे भी थे। हुसैन ईसा का वारिस है। अजीजों, जब ईसा राह खुदा में निकला था ना तो उसके साथ हवारी थे, लेकिन जब हुसैन निकला था तो हुसैन तब उतरना था। हुसैन मोहम्मद मुस्तफा का वारिस है। वो मोहम्मद के जो ये कहता हुआ दिखाई देता है कि जितनी अजियतें मुझे पहुंची इतनी अजियतें किसी को नहीं पहुंची। वो मोहम्मद जो ये कहता है कि जितनी अजियतें जितनी तकलीफें मुझे पहुंची मुझसे पहले किसी नबी को नहीं पहुंची। मैं कहूंगा ऐ अल्लाह के नबी, आप पर ऐसी कौन सी मुसीबतें आई कि जो आपसे पहले वाले नबियों ने ना देखी हो। पहले वाले नबी तो बड़ी बड़ी मुसीबतें देख रहे थे, तो अजब नहीं। मोहम्मद मुस्तफा का ये जबान पर जारी होने वाला कलमा हमारे सामने आए, कहा हुसैन मिन्नी वाना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे है मैं हुसैन से हूं, हुसैन मुझसे है मैं हुसैन से हूं। ऐ अल्लाह के नबी क्या कहना चाहते हैं? ये कहना चाहता है अल्लाह का नबी कि जो हुसैन की अजियत है, जो हुसैन की तकलीफ है, जो हुसैन की परेशानी है, वो मेरी परेशानी है। लिहाजा अल्लाह का नबी कहता है जैसी अजियत है, जैसी तकलीफें मुझे पहुंची ऐसी तकलीफें किसी को नहीं पहुंची। क्या हुआ रसूल अल्लाह को? कौन सी तकलीफें पहुंची रसूल अल्लाह को? यह तकलीफ पहुंची कि रसूल खुदा की आंख बंद होते ही रसूल की बेटी के दरवाजे पर आग लगाई गई। रसूल को क्या तकलीफ पहुंची? रसूल को यह तकलीफ पहुंची कि रसूल की रहलत के बाद रसूल के भाई के गले में रस्सी डाली गई। रसूल को क्या तकलीफ पहुंची? का यह तकलीफ पहुंची कि रसूल के बाद रसूल के फर्जंद हसन मुश्तबा को ना सिर्फ जिंदगी गुजारने में तकालीफ का सामना करना पड़ा, बल्कि जब उसका जनाजा उठाए तो उस पर तीरों को बरसाया गया। रसूल को क्या तकलीफ पहुंची? रसूल को अजियत पहुंची। ये अजियत पहुंची कि रसूल के फर्जंद हुसैन इब्ने अली को कि जिसकी बार बार रसूल शनाख्त करवा रहा था और ये कहता था ए रिफू हाजल हुसैन, इसे पहचान लो ये मेरा बेटा हुसैन है, अरे मेरे जाने के बाद इसके साथ तुम हो लेना, जहां हुसैन हो वहां तुम उसके साथ चले जाना। लेकिन अब उम्मत रसूल फर्जंद हुसैन फर्जंद रसूल के साथ क्या कर रही है? फर्जंद रसूल को तनहा छोड़ रही है। ना सिर्फ तनहा छोड़ रही है बल्कि हर तरफ से फर्जंद रसूल का महासरा कर रही है। अरे जिसके हाथ में जो है वो फर्जंद रसूल पर बरसा रहा है। ये है हुसैन, ये है रसूल खुदा की तकलीफ। रसूल खुदा को क्या तकलीफ पहुंची? रसूल खुदा को तकलीफ पहुंची, ये तकलीफ पहुंची कि अब हुसैन के बाद रसूल रादियों को बेमकना और चादर बाजारों और दरबारों में ले जाया जाएगा। ये है रसूल खुदा की तकलीफ। अरे इन्हें शराबियों के मजमे में ले जाया जाएगा, अरे इन्हें दरबारों में ले जाया जाएगा, इन्हें बेचने की कोशिशें की जाएंगी। यही नहीं बल्कि इनको जिंदान में कैद किया जाएगा। हाँ जी, जो शब अरबईन है ना, तारीख कहती है एक मरतबा जब शाम के जिंदान में ये कैदी मौजूद थे, यजीद का गुलाम जिंदान के दरवाजे पे आया, कहा ऐ अली इब्न हुसैन तुम्हें यजीद ने बुलाया है, तुम्हें यजीद ने बुलाया है। अब रिवायत ये कहती है कि एक मरतबा अली इब्न हुसैन मेरा मौला चौथा इमाम जाना चाहता है, जब शहजादी जैनब ने सुना कि यजीद ने बुलाया है, अरे हुसैन की अमानत है, अल्लाह का खलीफा है, कैसे शहजादी छोड़ दे? अल्लाह के नबी ने, अल्लाह के वली ने, हुसैन इब्न अली ने शहजादी जैनब के हवाले किए थे ना सारे बच्चे। जब शहजादी परेशान हुई, कहा बेटा तुम क्यों जाते हो? तुम ऐसा ना हो कहीं वो तुम्हें कोई नुकसान पहुंचा दे।
तो शहजादी कहती है, नहीं फूफी अम्मा कुछ नहीं करेगा, मुझे जाने दीजिए। रिवायत कहती है मेरा चौथा इमाम यजीद के दरबार में पहुंचा। अब जो यजीद के दरबार में पहुंचे तो यजीद खड़ा हुआ, हाथ पकड़कर अपने तख्त पर बिठाना चाहता था। जैसे ही तख्त के करीब लाया ना, एक मर्तबा कहा मेरे मौला बीमार इमाम ने कहा, ए यजीद मुझे इस तख्त पर मत बिठा, अरे मुझे इस तख्त पर मत बिठा, अरे ये वही तख्त है कि जिस पे कुछ दिन पहले जिसके नीचे मेरे बाबा का सर रखा था। अरे वो मंजर सैयद सज्जाद को याद आया होगा कि ये वही तख्त है जिस पर मेरे बाबा का सर आया था और तेरे हाथ में छड़ी थी, मेरे बाबा के सर पर मेरे बाबा के दंदाने मुबारक पर तू मार रहा था। अरे यजीद तू मेरे जख्मों को क्यों ताज़ा करता। अजरकुम अल्लाह, एक मर्तबा यजीद कहता है, ए सैयद सज्जाद मैंने इरादा किया है कि मैं आप लोगों को छोड़ दूं, अब आप चाहे यहाँ रहना चाहें या मदीना वापस जाना चाहते हैं तो मदीना चले जाएं। रब उलमा कहते हैं ये सैयद सज्जाद ने कहा कि मैं अपनी फूफी से मशवरा करके तुझे बताऊँगा। सैयद सज्जाद वापस जिंदान में आए, फूफी की खिदमत में अर्ज़ किया कि फूफी अम्मा यजीद चाहता है कि हमें आज़ाद कर दे, और अब बताइए क्या करना है। कहा यजीद से कहो कि एक घर हमें दे दे ताकि हम अपने शहदा का मातम कर सकें, हम अपने शहदा पर रो सकें। अरे अभी तक हम रोए नहीं हैं, अरे जो लोग पुरसा देना चाहते हैं वो हमारे पास आकर पुरसा दे दें। अरे आप भी शहजादी को पुरसा देने के लिए इस मकाम पर बैठे हैं ना। उस वक्त शहजादी ने एक दुआ, उस वक्त ये चाहा था कि एक घर मिले जिसमें फर्शे अज़ा बिछे और शाम की रहने वाली औरतें मेरी बीवी की खिदमत में आए, बीवी को ताज़ियत दें, अरे उनको तसलियत पेश करें। और दूसरी ख्वाहिश हमारी ये है कि जितना भी हमारा माल और असबाब गारत किया है ना वो सब का सब वापस लौटा दे, अरे हमारे शहदा के सरों को हमें वापस लौटा दे। अरे ये सारी की सारी पेशनहादें, ये सारी की सारी सवालात यजीद की खिदमत में बयान कर दिए गए। यजीद ने कहा मेरे लिए मुश्किल है, लेकिन सैयद सज्जाद का इसरार बढ़ा। कहा अच्छा ठीक है। अब तारीख कहती है एक घर मुकर्रर किया गया, तमाम के तमाम असीरों को उस घर में शिफ्ट किया गया, मुंतकिल किया गया। बीबियाँ उस घर में पहुँची, सियाह परचम नस्ब हो गए, सियाह कपड़े लगा दिए गए। अब यहाँ पर हुसैन का मातम हो रहा है, शहदाए करबला का मातम हो रहा है। तारीख लिखने वालों ने लिखा कि अब शाम की औरतें आकर बीबियों से ताज़ियत पेश करती हैं, और मेरा दिल कहता है कि जब शाम की औरतें आती होंगी और हर बीबी को रोता देखती होंगी तो उससे पूछती होंगी, ए बीबी तेरा कौन करबला में मारा गया। हर बीबी बताती होगी, अरे कभी कोई बीबी कहती होगी कि मेरा 6 माह का असगर करबला में ज़िबा हो गया। अरे जब किसी बीबी से पूछती होगी तो वो बीबी कहती होगी, अरे मेरा जवान, अरे मेरा जवान मेरी आंख आप मेरा करबला की ज़मीन पर जिंदगी की हालत में उसके लाशे को पामाल कर दिया गया। अरे कासिम की माँ रोती होगी, अरे अकबर की माँ कहती होगी, अरे हम शक्ले पैगंबर मेरा जवान, अरे करबला में उसके सीने पर बर्छी लगी। तो उम्मे कुलसूम ने कहा होगा, अरे मेरा भाई अब्बास करबला में उसके दोनों बाज को कलम कर दिया गया, अरे मैं उसका मातम कर रही हूँ। अरे ज़ैनब कहती होंगी, अरे मेरे 2 बच्चों को करबला में कत्ल कर दिया गया, अरे मेरा भाई हुसैन ज़िबा कर दिया गया। हाँ अज़ीज़ो, तारीख कहती है असबाब जो लूटा गया था एक एक कर कर खेमे में आना शुरू हुआ। अरे कभी वो हुसैन का कुर्ता खेमे में आया, अरे जब उस घर में आया होगा तो हुसैन का कुर्ता देख कर बीवियों की क्या कैफियत रही होगी। अरे ये वही कुर्ता है कि जो हुसैन ने रुखसत के वक्त अपनी बहन से मांगा था, ए बहन मेरी माँ की वो निशानी दे दो, अरे वो पुराना कुर्ता दे दो कि जो मेरी माँ ने अपनी हाथों से सिया था और रोती जाती थी सीती जाती थी। हाजी तो जब वो लहू लहान कुर्ता उस जिंदान में आया होगा तो ज़ैनब की क्या कैफियत होगी। अरे जब छोटे छोटे गोशवारे अरे जब आए होंगे तो रुबाब की क्या कैफियत होगी। अजब नहीं जिंदान की तरफ देखकर कहा होगा, ए सकीना तू कहाँ है, तेरी बालियां आ गई। अजरकुम अल्लाह,
फिर तारीफ कहती है, अब शहदा के कटे हुए सर उस घर में आना शुरू हुए। एक एक बीवी बढ़ती थी, अपने वाली वारिस का सर दरियाफ्त करती थी। अरे कोई बीवी आगे बढ़कर वो छोटा शिशमाहे का सर अपने हाथ में अपनी आगोश में लेकर कहती होगी, ए अली असगर, अब मिसलों का यूनहर क्या तेरे जैसे को नहर किया जाता। अरे कोई माँ आगे बढ़ती होगी और चौदहवीं का चांद अली अकबर का सर अपने आगोश में लेकर उम्मे लैला कहती होगी, ए मेरे बेटे, ए शबीह पैगंबर, ये तेरे साथ क्या हुआ। अरे अब्बास का सर आया होगा, उम्मे लैला ने लिया होगा। कासिम का सर आया होगा, उम्मे फरवा ने लिया होगा। अचानक एक सर आया, अरे सारी बीवियों ने सब सरों को छोड़ दिया, सब की सब खड़ी हो गई, एक जुमला का अस्सलाम अलैका या बाप। परवरदिगारा हमारी इबादत अपनी बारगाह में कबूल फरमा। परवरदिगारा हमें कुरान और अहले बैत के साथ मुतमस्सिक रहने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगारा जहाँ जहाँ अहले बैत के चाहने वाले आबाद हैं उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा। हमारे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा। हमें उनके आवान अंसार में शामिल फरमा। माता में हसीन।